वुमेन का जो स्कॉलरशिप हमने अलग से कैटेगराइज किया है इज टू एनकरेज मोर एंड मोर वुमेन पार्टिसिपेंट्स इनटू द सीएफए प्रोग्राम एंड इन जनरल इनटू द इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री। हम जब भी किसी जॉब के अप्लाई करते हैं वहाँ पे कुछ इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस डिमांड किया जाता है, सम प्लेसेस से 1-3 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस एंड स्टफ लाइक दैट। तो जब किसी कैंडिडेट के पास कोई एक्सपीरियंस है ही नहीं तो फ्रेशर्स को एंट्री कैसे मिलेगी। हेलो कैंडिडेट्स, मैं हूँ सीएफए करण सिंह, मेरे साथ है सीए विकास वोरा। The two of us are representing Wall Street School. We are the lead faculty for CFA education over there. We have with us Mr. Sachin Nayak representing the CFA Institute today. Over to him, he will be giving us a brief background, about his current designation and work at the CFA Institute. Please, sir. Thanks. Thank you very much, Karan and Vikas. It's a pleasure to be out here in Delhi today and interacting with the two of you. It's my honor that you have invited me to give my views to the candidates through you. As Karan introduced to me, my name is Sachin Nayak. I am Director of Partnerships and Client Solutions for CFA Institute in India. I work closely with the candidate and member community in India and as well as Sri Lanka. In part of my role is to understand what makes a difference to your journey at various stages, be it level 1, level 2, level 3, or going on to become a member with us. So we love to hear from you, and that's why I am here today with Wall Street to understand more about it. Looking forward to the conversations, Karan. Sure. Thanks a lot. बहुत सारे सवाल होते हैं कैंडिडेट्स के दिल में, सारों के जवाब टीचर्स के पास होते नहीं है, इसीलिए we have the relevant person today. He will be answering all the questions that students have. It's just that he'll be answering it through us. Over to the first question. Vikas will be taking it up. Sir, please बताइए what exactly CFA designation is. Thanks, Vikas. So CFA designation is a credential that has been provided by CFA Institute for all those candidates who complete the 3 levels of the program and have gained the relevant work experience. Now, there are 2 parts to this question. The first part is completing 3 levels of the program sequentially. So there we are going to test your fundamental knowledge of investment tools, valuing assets, portfolio management, wealth management skills, etc. After clearing those 3 levels, you still have to have the relevant work experience behind you. And that's where we require you to have attained those experience of 4,000 hours in a minimum of 3 years and apply for a membership. Once you've done that and apply and become a member with us, that's when you get the designation. So, simple bhasha mein, 3 level of exam aapko clear karna hai aur membership lena hai CFA Institute ka to gain that designation. Sure. Thanks. The next piece is talking about the eligibility. कौन बन सकता है सर CFA? कैसे बनेंगे? 3 levels हो, clear करने तो exam की बात हो गई, कौन exam fill कर सकता है ये समझाइए। आपने सही सवाल पूछा eligibility का। ये 3 level clear करने का तो ये तो थोड़ी दूर की बात है, कब start कर सकते हैं आप, right? आपका first level आप कब register कर सकते हैं? तो first level register करने के लिए या तो आप graduate हो गए हो, आपने अपना undergrad program खत्म किया हो। If not, अगर आप still pursue कर रहे हो and आप second year of college में हो in a commerce 3-year undergrad program, तो आप register कर सकते हो। तो website क्या कहता है? आप level 1 का exam within 23 months of your graduation दे सकते हो। So अगर आप 3 साल का commerce program कर रहे हो, तो आपका 23 months falls in the second year. So second year में आपका जो भी exam window आता है, वो आप ले सकते हो। That's the start of the journey. So, सर अगर हम सही समझें तो सेकेंड ईयर में कोई भी स्टूडेंट इस एग्जाम को फिल कर सकता है। बीइंग इन द सेकेंड ईयर ऑफ कॉमर्स ही कैन फिल दैट एग्जाम। करेक्ट, कॉमर्स, सही बोले आप, इन कॉमर्स। लेकिन अगर कोई बच्चा इंजीनियरिंग कर रहा है तो इन दैट केस उसका थर्ड ईयर में वो बैठ सकता है एग्जाम। इट्स अ 4-year प्रोग्राम। सो डिपेंडिंग ऑन व्हेन आपको ये ग्रेजुएशन डिग्री मिलता है आपके कॉलेज से, आप वहां से 23 मंथ्स रिवर्स वर्कआउट कीजिए एंड वो पीरियड में आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। ओके, आई होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन। करण, श्योर, परफेक्ट। सर मेरा काउंटर क्वेश्चन है, अर्लियर एक रिक्वायरमेंट होती थी कि लेवल 2 क्लियर करने से पहले, मतलब लेवल 2 अपीयर करने से पहले आपका ग्रेजुएशन होना मैंडेटरी था। करेक्ट, क्या ये एलिजिबिलिटी अभी भी ऐसा ही है लेवल 2 के लिए? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड गुड यू रेज दिस। आपने सही बताया, अर्लियर ऐसा था कि आपका लेवल 2 के लिए बैठने के लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना मैंडेटरी था, बट अभी सीएफए इंस्टीट्यूट ने वो कंसिडरेशन किया है, जो अर्ली स्टार्ट करते हैं लेवल 1
उन्हें हम अपॉर्चुनिटी देते हैं कि लेवल टू आप अपने कॉलेज के अंडरग्रेड प्रोग्राम में ही अपीयर कर सकते हैं। सो लेवल टू का क्राइटेरिया अब है कि विद इन 11 मंथ्स ऑफ योर अंडरग्रेड प्रोग्राम व्हेन यू आर गोइंग टू क्रैक द ग्रेजुएशन डिग्री विद इन 11 मंथ्स आप कोई भी एग्जाम विंडो में एग्जाम दे सकते हैं। सो अपना फाइनल ईयर बेसिकली। तो अगर इसे सिंप्लीफाई करूं तो व्हाट यू आर ट्राइंग टू से इज कि एक कैंडिडेट अगर 3 ईयर प्रोग्राम कर रहा है तो अपने सेकेंड ईयर में L1 दे सकता है और अपने फाइनल ईयर में L2 दे सकता है। क्या मैं सही समझा? That's absolutely correct, correct. Perfect, perfect. Okay. Let us move ahead. मेरा एक सवाल आ रहा है। So at the time of registration, there's a requirement to have passport. Is it correct statement? That's correct. Yes. CFA Institute requires that all candidates should have a passport when they are registering for the program. So that's a mandatory requirement globally. There's no exception to that. So meaning CFA करने के लिए पहले जाओ पासपोर्ट बनवाओ। Exactly. Sure. आप अपना पासपोर्ट definitely आपको बनाना पड़ेगा because that is the identity card जो आपको exam hall में entry देता है। बाकी कोई identity card India में या कहीं पर भी हम accept नहीं करते हैं। आधार कार्ड से कुछ भी चल सकता है, एग्जाम नहीं चलेगा, CFA एग्जाम नहीं चलेगा। Perfect, perfect. अब यही सवाल में actually मुझे एक और चीज जस्ट हाईलाइट करना था क्योंकि काफी बार आता है जो आपका रजिस्ट्रेशन नेम है CFA के वेबसाइट में जो आप नेम क्रिएट करते हो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम वो एग्जैक्टली आपके पासपोर्ट में जैसे एंटर्ड है वो मैच करना चाहिए राइट। तो आप मेरा नाम है सचिन एस नायक और मेरा फर्स्ट नेम पासपोर्ट में सचिन एस है तो मेरा CFA के रजिस्ट्रेशन नेम में भी फर्स्ट नेम वैसे ही देना चाहिए। तो बी एब्सोल्युटली क्लियर क्योंकि काफी टाइम ऐसा हुआ है कि कैंडिडेट को हमें एग्जाम हॉल से वापस जाने कहना पड़ता है because of this reason. So make sure you double check. अगर आप clear नहीं हो, CFA Institute को reach out कीजिए और हमको हम आपको clarify कर देंगे इस सवाल पर। Sir, 1% chance किसी student से हो गई गलती, मान लो मेरा नाम है करण सिंह, मैंने वहां पे लिख दिया करण एस या सिंह करण या कोई भी अलग permutation combination में हो गई गलती, then what is the recourse for the student? The recourse for the student is before the exam. अगर आपको गलती identify हो चुकी है before the exam, you can reach out to CFA Institute और आपका नाम update कर सकते हैं। But ये exam day पे नहीं होगा या exam के एक दिन पहले नहीं होगा। So make sure अगर आपका exam आ रहा है, do a checklist 10 days before, 1 month before कि क्या सब requirements है। So अब exam day पे आपको ये सब worry करने की जरूरत नहीं है। Sure. मतलब ये कह रहे हैं कि एग्जाम के 15 दिन पहले चेक कर लेना। ये नहीं कि एग्जाम के दिन पे उठ गया। हाँ, करेक्ट। लेट मी क्लेरिफाई, आई हैव सेड 15 डेज इन जेस्ट, इट्स नॉट अ 15 डे क्राइटेरियन, यू डू इट एज अर्ली एज पॉसिबल। एक और क्वेश्चन है इस पे विकास सर, एक्चुअली होता क्या है, साउथ में बच्चों का सरनेम नहीं होता। साउथ में बच्चे अपने फादर का नेम यूज करते हैं एज सरनेम, बट उनके पासपोर्ट पे सरनेम नहीं होता, तो वो बच्चे क्या कर सकते हैं? ओके, अगर इस केस में अगर पासपोर्ट में लास्ट नेम कुछ नहीं होता है तो आप जब CFA Institute के वेबसाइट पर रजिस्टर करते हो तो लास्ट नेम के सेल में डॉट डाल दीजिए, बस उसके बिना आपको कंप्लीट करने नहीं देगा आपका अकाउंट लॉगिन, डॉट डाल देके चल जाएगा उसमें, दैट्स एब्सोल्युटली फाइन। ओके, सो मैं एक चीज और समराइज करना चाहूंगा, मैं अपने बच्चों को कहना चाहूंगा, हमारे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आते हैं जहाँ पे बच्चों का नाम उनका पासपोर्ट आधार में डिफरेंट है और जो CFA के साथ रजिस्टर करे वो नाम डिफरेंट है। सो CFA सिर्फ पासपोर्ट के नाम को मानता है और इंश्योर कर लीजिए अगर आपका सरनेम नहीं है पासपोर्ट में तो वहां पे आपको फुल स्टॉप लगाना है। या एंड विकास, जो आपने इससे पहले बताया था, अगर कई सारे बच्चे जिनके फादर के नाम रहते हैं उनके फर्स्ट नेम के साथ, सो ये अज्यूम मत कीजिए कि ये मेरा नाम नहीं है। अगर सचिन रमेश है आपके पासपोर्ट में, रमेश आपके फादर का नाम रहेगा, वैसे ही आपको CFA Institute के साइट पर रजिस्टर करना है। Perfect. Sure. So for all practical purposes, your name at the CFA Institute is whatever your name is in your passport. Correct. If it is not having the last name, just put a dot in it and that should suffice. Absolutely. Sure. आगे move करते हैं. So sir, अभी institute ने नया syllabus launch करा. उसमें पहले होते थे 73 chapters और अब है 93 chapters. तो आप किन factors को consider करते हैं syllabus में change लाते हुए? और क्या सही में सिलेबस काफी ज्यादा चेंज हो चुका है? वेरी गुड क्वेश्चन विकास। सो मुझे एक सिर्फ एक स्टेप बैक लेके मैं समझाता हूँ एक प्रोसेस कैसे चलता है। तो दिस इज व्हाट वी डिस्क्राइब एज अ प्रैक्टिस एनालिसिस प्रोग्राम विद इन द ऑर्गेनाइजेशन। सो कई महीने पहले बिफोर वी रिलीज अ न्यू करिकुलम फॉर द नेक्स्ट ईयर, CFA Institute reaches out to the industry. So we reach out to industry practitioners, we reach out to regulators, we reach out to market participants
to understand what's the latest in the investment management field. And then we come back and work on it and see ki isme se kaun se topic hai jo curriculum mein nahi hai. And we want to bring some of this. I mean, there's a lot of process which goes on. There's a brainstorming happens ki kaun se sare topics important hai. We categorize them, we list them. Ab ye to decide ho gaya ki kaun se topics aane hai, maybe top 3, top 4. But at the same time, we go back to the curriculum and see kya topics hum isme se reduce kar sakte hai. So the curriculum doesn't keep expanding. So the chapter is aapne describe kiya, there is a structure which might keep changing, but the ultimate motive of what we are doing in the, as part of the curriculum is concerned, we are bringing in the latest curriculum, we are bringing the latest requirement from the investment industry. At the same time, we are keeping it very focused and to our brand promise of 300 hours of preparatory time. So that's in a nutshell what we do, because okay. So agar mujhe in terms of months quantify karna pade, तो आपको क्या लगता है एक कैंडिडेट को कितना टाइम देना चाहिए इन टर्म्स ऑफ मंथ्स इफ यू वांट्स टू प्रिपेयर फॉर लेवल 1? ओके, नाउ ये सवाल कई टाइप में आंसर हो सकते हैं. कोई कैंडिडेट, मैंने काफी लोगों से सुना कि मैंने 3 महीने का प्रिपरेशन किया, आंसर कर दिया. नहीं तो किसी ने कहा है कि मैंने 6 महीने, 9 महीने या 1 ईयर. सो ये कैंडिडेट टू कैंडिडेट डिफर होता है. आप मुझे पूछोगे तो मैं सजेस्ट करूंगा आप मैक्सिमम टाइम दीजिए प्रिपरेशन में. एक रेस नहीं है कि 100 मीटर में एक महीने में एग्जाम करिकुलम खत्म कर लूँ, एग्जाम दे दूँ. इट्स अ मैराथन एंड यू नीड टू प्रिपेयर, यू नीड टू प्रैक्टिस, यू नीड टू गो थ्रू अ करिकुलम, यू नीड टू प्रैक्टिस. सो वी ओपन एनी एग्जाम 9 months इन एडवांस. द अर्लीस्ट यू रजिस्टर द मोर टाइम यू हैव टू प्रिपेयर एंड कैन स्पेस आउट. आप अपना फर्स्ट 3, 4 or 5 months सिर्फ करिकुलम पढ़ने में, अंडरस्टैंड करने में स्पेंड कर सकते हो. लास्ट के 1 month to 45 days सिर्फ रिविजन पे, which is very important when you lead up to an exam. So it's individual to individual, but I'll ideally recommend leave sufficient time, 6 months, 9 months, because aapka personal time and aapka official time bhi isme sab include ho jata hai. Agar full time work karo to you need to again make adjustments for them, that right? Aap 9 to 6 ya 9 to 8 job kar rahe ho, uske accordingly aapko adjust karna hai apna preparatory time. Agar aap college mein ho, accordingly उसके against आपको अपना preparatory time adjust करने, so ये candidate to candidate differ करेगा. विकास, I'm very happy that this got pointed out because students come back to us saying that CFA institute suggests 300 hours में preparation हो जाती है. I'm happy that someone is saying that 300 hours is a prescriptive time, but 9 महीने पहले windows अगर open हो रहा है तो आप 9 महीने पहले भी start कर सकते हैं preparation and more the better. Who says कि exam में सिर्फ 70% ही लेके आना है, aim to get in the top 10%, who's stopping you from doing that? Absolutely. And 300 hours is actually, to your point, is what we recommend and what we heard back from candidates also, Karan. So, her exam ke baad hum ek exam survey lete, jahan pe hum candidates se poochte how much hours you spend in the preparation. So, we get varying answer, 260, 280, 340, 350 as well. On an average, candidates prepare for 300 hours, but it will differ candidate to candidate, their background, their knowledge. So, don't take it one standard number for you. And when you are preparing 300 hours, aisa nahi hona chahiye ki maine 300 hours to de diya but curriculum khatam nahi hua. So it will vary on how you prepare for it as well. Correct. Sir, ye bol rahe hain ki agar 300 ghante mein 10 subjects complete nahi hote to iska matlab ye nahi hai ki exam mein muh utha ke aa jao seedha. Aapko pura ka pura course complete karna hai, exam mein pass hone ke liye aana hai. Exam clear karne ka intention hona chahiye. 300 hours is just a guideline and nothing else. करण उस पर एक ऐड कर लूंगा, एग्जाम क्लियर करना एंड नॉलेज असिमिलेट करना. जो करिकुलम में हम नॉलेज पास ऑन करते हैं, दैट्स विल बी रियली यूजफुल इन योर प्रोफेशनल जर्नी. सो द मोर द मेरियर, एज करण मेंशन, जितना टाइम डाल सकते हैं इसमें पढ़ाई करने में एज मच एज पॉसिबल, प्लीज डू ऑन दैट. श्योर, वेरी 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 गुड एडवाइस, नो डाउट अबाउट इट. सर, मेरा अगला सवाल आपसे है फीस के ऊपर. एक लेवल को करने के लिए कितनी फीस लगती है? ओके, सो CFA प्रोग्राम रजिस्टर करने के लिए आपको फर्स्ट तो एक वन टाइम एनरोलमेंट फी देना पड़ता है, दैट इज $350. उसके बाद फॉर ईच लेवल आपको एक टू टीयर प्राइस स्ट्रक्चर, अगर आप एक पर्टिकुलर डेट के अंदर रजिस्टर करते हो तो आपको अर्ली बर्ड फी मिलता है विच इज $940. बट अगर आप वो मिस कर जाते हो, जैसे अभी May 24 का एग्जाम विंडो ओपन है और 12 अक्टूबर को अर्ली बर्ड रजिस्ट्रेशन डेडलाइन क्लोजर है, तो इसके अंदर अगर मे के लिए रजिस्टर करते हो तो $940. इसके बाद अगर आप रजिस्टर करो $1,250. सो इन शॉर्ट $940 + $350 फॉर वन टाइम रजिस्ट्रेशन फॉर अ CFA लेवल 1 एग्जाम.
प्लस क्या हमें इसके ऊपर जीएसटी भी पे करना होता है? हाँ, अभी कैंडिडेट्स इंडिया में जो रहते हैं उन्हें इस पर 18% जीएसटी भी पे करना पड़ता है, एंड दिस इज एप्लीकेबल फॉर ऑल थ्री लेवल्स। ओके, प्लस अगर कोई बच्चा जैसे फेल हो जाता है, सो मैं जितना समझ पाया हूँ उसको एनरोलमेंट फी वापस नहीं देनी पड़ती, लेकिन उसको रजिस्ट्रेशन फीस वापस से देनी पड़ेगी। Exactly, Vikas. That's perfectly right. So $350 जो आप हमें पे करते हो, that's just a one-time enrollment fee. इसे दोबारा नहीं पे करना पड़ता है। और क्या सर किसी तरीके का, जैसे कि ये इंडिया के कंपैरिजन में मैं बताऊं, कंसीडर करूं, तो थोड़ा एक्सपेंसिव है, क्या इंस्टीट्यूट किसी तरीके की स्कॉलरशिप भी देता है बच्चों को? Very good question, Vikas. And yes, institute scholarship program एक रन करता है annually, right? वी अंडरस्टैंड कि प्रोग्राम फीस कई सारे मार्केट इंक्लूडिंग इंडिया में कई सारे कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी एग्जॉर्बिटेंट रहेगा, इट गोज बियॉन्ड 1 lakh ऑल्सो फॉर मेनी कैंडिडेट्स। टू सपोर्ट सच कैंडिडेट्स वी डू हैव अ स्कॉलरशिप। सो अब स्कॉलरशिप का अगर मैं थोड़ा विस्तार में बताऊँ इन डिटेल, देर आर टू टाइप्स ऑफ स्कॉलरशिप बेसिकली, वन इज एक्सेस स्कॉलरशिप एंड वन इज रोल बेस्ड। सो एक्सेस स्कॉलरशिप हम उन्हें देते हैं जिन्हें फाइनेंशियली प्रोग्राम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, और रोल बेस्ड है, देयर आर फ्यू कैटेगरीज इन द रोल बेस्ड। एक है वुमन स्कॉलरशिप हो जाता है फॉर ऑल आवर वुमन एस्पिरेंट्स एंड कैंडिडेट्स। दूसरा है स्टूडेंट स्कॉलरशिप, स्टूडेंट स्कॉलरशिप उन्हें देते हैं जो हमारे यूनिवर्सिटी एफिलिएटेड प्रोग्राम कॉलेजेस में पढ़ते हैं, एंड देयर आर कपल ऑफ अदर लाइक रेगुलेटर स्कॉलरशिप एंड प्रोफेसर स्कॉलरशिप आल्सो अवार्ड। बट फॉर कैंडिडेट्स हु आर इंटरेस्टेड टू परस्यू, अ स्टूडेंट हु इज इंटरेस्टेड टू परस्यू, एक्सेस स्कॉलरशिप एंड वुमन स्कॉलरशिप इज टू थिंग्स यू शुड नो अ लिटिल बिट मोर। और ये दोनों ही स्कॉलरशिप्स नीड बेस्ड हैं? I'll say both. For access is open for both men and women, right? Need based is the main criteria, financial need. But if you look at other factors also, your academic background, your interest in pursuing a career in financial services or investment management industry, among others. And women ka jo scholarship humne alag se categorize kiya is to encourage more and more women participants into the CFA program and in general into the investment industry. So both of this has an application process. Everything is online. Sab hamare website pe aapko details milta hai. Application is also online. So aap wahan pe jaake bhar sakte ho. Role-based scholarship or access scholarship, sorry. Saal mein 2 baar open hota hai. Abhi window open hai filhal, jo 18 October ko band ho jayega. So if you are interested, go in, learn more and apply at the earliest. सर बॉलपार्क कितने परसेंट लोगों को स्कॉलरशिप मिल जाती होगी? अब हम परसेंट नहीं बता सकते क्योंकि एवरी ईयर ऑन ईयर द नंबर ऑफ एप्लीकेशंस वेरी करता है इसमें, बट हम एक ट्राई करते हैं कि मैक्सिमम जितना पॉसिबल है हम एक्सटेंड करते हैं। एंड इनफैक्ट आई लाइक टू लेट यू नो विकास एंड करण कि इंडिया जैसे मार्केट में हम एक्चुअली सबसे ज्यादा स्कॉलरशिप पास ऑन करते हैं सेफ इंस्टीट्यूट से ग्लोबली। दैट इज डेफिनेटली सपोर्ट हम मार्केट में दे रहे हैं। Sure. Sir, suppose एक student है, who's a female, can she apply for 2 scholarships? Absolutely, she can apply for access scholarship and for women's scholarship both. Yeah, that is absolutely fine. Okay, sir, let's say I apply for the scholarship, but I did not get one. Then मेरा तो early bird भी छूट गया, और उसके बाद फिर मुझे higher fees देनी पड़ेगी, isn't it? Yes and no. Sikkaran, आप कौन सा exam window देख रहे हो उस पर है? अभी हम लेवल 1 साल में 4 बार कराते हैं, तो आपको अपॉर्चुनिटी है 4 बार साल में कि आप अर्ली बर्ड रजिस्ट्रेशन से अप्लाई कर सकते हो लेवल 1। रहा आपका सवाल का, सपोज आपको मई के लिए रजिस्टर करना है और अभी 12 अक्टूबर को अर्ली बर्ड रजिस्ट्रेशन डेडलाइन है, लेकिन तब तक रिजल्ट नहीं आएगा स्कॉलरशिप, तो आप वो मिस कर जाओगे। बट हम एक एक्सेप्शन करते हैं, जिन्हें स्कॉलरशिप नहीं मिलता है ये विंडो में, उनके लिए हम एक एक्सेप्शन करते हैं कि आप एग्जाम नेक्स्ट अवेलेबल एग्जाम में अर्ली बर्ड में रजिस्टर कर सकते हैं। तो दैट we give an exception to all candidates who apply and don't get selected. So let's say agar main isi window ki baat karu, maine 12th october tak ke apna scholarship application fill kar diya, mera iska jo result hai maan lijiye 1-1.5 mahine ke baad aata hai, ab wo agar mera reject ho gaya to mujhe kis attempt tak ki fees dene mein early bird wala pricing apply hoga? Aapko may exam jo maine kaha tha uske liye apply hoga, may exam ka window close hoga february mein, lekin uske pehle aapko आपका स्कॉलरशिप का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, अगर आपको मिला है या रिजेक्ट हो चुका है। सर मेरा एक सवाल और है, अगर मैं लेवल 1 में काफी अच्छा स्कोर करता हूं और मेरे 90% से ज्यादा है, तो क्या लेवल 2 में मुझे स्कॉलरशिप मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं? नहीं विकास, ऐसा नहीं है। जैसे मैंने आपको डिस्क्राइब किया था स्कॉलरशिप के क्राइटेरिया, एक्सेस स्कॉलरशिप के क्राइटेरिया, नीड बेस्ड, फाइनेंशियल एंड बाकी अदर क्राइटेरिया है, हम आपके पिछले मार्क्स को ऐसे डायरेक्टली कंसिडर नहीं करेंगे लेवल 1 हो या लेवल 2 एग्जाम।
एंड ऑल थ्री लेवल्स पे आप स्कॉलरशिप अप्लाई कर सकते हो. सो व्हाट यू आर ट्राइंग टू से इज बेसिकली दैट द स्कॉलरशिप इज नीड बेस्ड. दैट्स द फर्स्ट क्राइटेरियन. सेकंड क्राइटेरियन है कि आप एप्लीकेशन के दूसरे पार्ट्स भी देखते हो, लाइक द कैंडिडेचर, लाइक द एस्पिरेशंस आफ्टर सीएफए एंड स्टफ, एंड जो भी पुराने एग्जाम के रिजल्ट्स हैं इन सीएफए इटसेल्फ. That particularly will not be a make or break in your application, correct? That's absolutely correct. Sure. So you'll have to give your complete story, but we will look at it in a whole manner, not in isolation. Sure. और एक institute का EMI based program भी होता है. If you throw some light on that. Thanks Vikas for asking that. So जैसे हम discuss कर रहे थे program fee for candidates in India, ये एक काफी बड़ा investment रहता है, close to more than a lakh for a lot of you, right? So we understand that. So इसीलिए हमने अब market में, especially for India, we have recently launched a EMI program or a flexible payment option. हम एक third party के साथ tie up किए and वो आपको facilitate करेगा कि आपका program fee वो breakdown करेगा 6, 12, 24 months and आपकी तरफ से वो पूरा payment CFA Institute को करेगा and your program registration will be completed. You pay back them in installment which you have agreed on. इसमें एक इंस्टॉलमेंट कंपोनेंट रहता है, इंटरेस्ट कंपोनेंट, माय बैड, इसमें एक इंटरेस्ट कंपोनेंट रहता है व्हिच यू आल्सो हैव टू इवैल्यूएट, व्हिच स्टूडेंट हैज टू टेक इनटू कंसीडरेशन, बट आपका अपफ्रंट इन्वेस्टमेंट कैन कम डाउन टू एज लो एज लेस देन 15,000 पर मंथ इफ यू सिलेक्ट द राइट इंस्टॉलमेंट मंथ्स. सो या डू इवैल्यूएट, कॉल आपका है फाइनली, बट डू इवैल्यूएट दैट ऑप्शन आल्सो इफ यू वांट टू स्टार्ट द जर्नी. सो बेसिकली Because of the fact that शायद CFA की फीस आपको थोड़ी ज्यादा लग रही है, इस वजह से आप एक ऑप्शन दे रहे हैं कि आइए उन्हें कम कर देते हैं using scholarships. And if someone doesn't get the scholarship, that candidate can always avail the benefit of paying through EMIs, correct? That's correct. In fact, you don't need to wait for the scholarship. अगर आप comfortable हो वो per month outgo के लिए, आप राइट अवे अप्लाई कर सकते हैं. अगर आपको अपना एग्जाम नेक्स्ट 6-9 मंथ्स में देना है एंड आप डोंट यू डोंट वांट टू वेट कि स्कॉलरशिप का रिजल्ट कब आएगा, यू कैन राइट अवे स्टार्ट ईएमआई ले लीजिए और अपना जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं. श्योर. चलिए सर, अब मैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे आता हूँ. बच्चों का सवाल ये रहता है कि सीएफए करने के बाद मेरी नौकरी कहाँ लग सकती है और मैं कितना पैकेज एक्सपेक्ट कर सकता हूँ. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है आपने विकास, एंड आई कंप्लीटली अंडरस्टैंड. हर जो बच्चा जो अपना कॉलेज जर्नी स्टार्ट करता है, कॉमर्स हो, इंजीनियरिंग हो, उनका सबसे पहला सवाल ये रहता है कि मेरा करियर कहाँ बनेगा और मेरा पे कितना मिलेगा. सो मैं इसको दो पार्ट में ब्रेक करता हूँ. द फर्स्ट पार्ट, करियर्स कहाँ बना सकते हो. सो एज आई डिस्क्राइब्ड एट द स्टार्ट, सीएफए प्रोग्राम इज रेलेवेंट फॉर दोज हु एस्पायर टू मेक इट इन द इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट इंडस्ट्री. सो इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट इंडस्ट्री आपको फर्स्ट तो समझना पड़ेगा. मैं कई सारे बच्चों को देखता हूँ जो हमारे पास आते हैं, डिस्क्राइब करते हैं कि मुझे एक इन्वेस्टमेंट बैंकर बनना है या फिर मुझे पोर्टफोलियो मैनेजर बनना है. नाउ दिस इज अ वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ एन ओवरऑल इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट और फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री, एंड यहाँ कई सारे ऑप्शन है. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आप अपना कैपेबिलिटी समझिए. वॉट इज योर स्ट्रेंथ? आर यू गुड एट सेल्स? आर यू गुड एट क्लाइंट फेसिंग रोल? या आप रिसर्च टाइप काम में आपको ज्यादा मजा आता है? सो अंडरस्टैंड whether रिसर्च इज वॉट यू लाइक, whether you like operation work or sales work, and based on that your journey will differ. Don't start with the mindset ki mujhe start mein hi kitna remuneration milega ya package milega. Package will come along as you add experience to your portfolio. Coming back to your question on careers where you can get, so as I described investment management industry, agar India ki baat karu main to ise break down karta hu in broadly in three buckets. I will say there will be one or two additional buckets. द फर्स्ट बकेट इज लोकल एसेट मैनेजमेंट इंडस्ट्री, जो आपका म्यूचुअल फंड कंपनीज होते हैं, यू टॉक अबाउट आदित्य बिरला, SBI म्यूचुअल फंड, एक्सिस म्यूचुअल फंड, इन सारे कंपनीज में आपको वेरियस टाइप के रोल्स की अपॉर्चुनिटी मिलेगी. सेकेंड इज फॉर ग्लोबल बैंक्स, कई सारे मल्टीनेशनल अपने बड़े सारे सेटअप यहाँ पे एक्सपैंड कर रहे हैं इंडिया पे, एंड दे आर एक्सपैंडिंग नॉट जस्ट बिकॉज ऑफ कॉस्ट आर्बिट्राज, यहाँ पे टैलेंट है, यहाँ पे क्वालिटी है. सो कई सारे जॉब जो लंदन में बैठे हो, हांगकांग में, सिंगापुर में, यूएस में बैठ के कर रहे थे पहले, दे फाइंड दैट अ टैलेंट इज हियर, सो दे आर मूविंग दोज जॉब्स हियर. सो द ग्लोबल बैंक्स इज अनदर एरिया. थर्ड इज द वेल्थ मैनेजमेंट इंडस्ट्री. इंडिया इज ग्रोइंग फास्ट एंड वहां पे आपको वेल्थ मैनेजर की जरूरत पड़ेगी, सो वहां पर भी आप करियर्स देख सकते हो. इन सारे में आपका जर्नी आपको फिगर आउट करना पड़ेगा स्टार्ट, एंड इसके लिए मैं विकास एक सबको सजेस्ट करूंगा, देयर इज समथिंग कॉल्ड अ करियर गाइड ऑन आवर वेबसाइट, ऑन CFA सोसाइटी इंडिया वेबसाइट. एक बार वो करियर गाइड गो थ्रू कीजिए,
अंडरस्टैंड कीजिए प्रैक्टिशनर्स इस सारे फेस में अपना जर्नी कहाँ से शुरू करते हैं एंड कैसे ग्रोथ हासिल करते हैं। सो एक बार वो देख लीजिए, डेट विल गिव मच मोर क्लैरिटी। इसके आगे तो आप एक बार इंडस्ट्री ज्वाइन करते हो तो आप एक्सप्लोर करते करते आगे बढ़ोगे। दैट्स व्हाट माय गाइडेंस विल बी विकास। सर इसमें अगर एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाए, क्या यही जॉब्स L1 और L2 क्वालिफाई होने के बाद भी मिल जाते हैं? मैं इसे जरा ट्विस्ट करूंगा करण। L1 एंड L2 क्वालिफाई करने के बाद नहीं, आई विल रादर से कि आप एंट्री कब करते हो। आप एंट्री इंडस्ट्री में करते हो, आप जब ग्रेजुएट हो जाते हो या पोस्ट ग्रेजुएट हो जाते हो तो आप इंडस्ट्री में एंट्री करते हो, राइट? तो आप ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट के बाद आपको ये सारे जॉब मिलेंगे। जो CFA L1 L2 L3 होता है, दैट्स एन एड ऑन क्वालिफिकेशन और अ स्टेप अप फॉर यू व्हिच डिस्टिंग्विश यू फ्रॉम अदर एप्लीकेंट्स, राइट? सो योर जर्नी इज नॉट आफ्टर L1 L2 पास, बट हाउ मेनी इयर्स ऑफ इन द इंडस्ट्री यू आर, राइट? आर यू अ फ्रेशर? आर यू 1 year, 2 years एक्सपीरियंस? द क्वालिफिकेशन बी CFA और अदर्स विल ओनली एड वेटेज टू योर एप्लीकेशन टू एन एम्प्लॉयर। Does it answer your question, Karan? Okay, sir. इसी में एक और मेरे को question पूछना था आपसे. Let's say to take your point forward, let's say there's a candidate जिसने अभी अपना BCom complete किया, and that candidate is considering that let me not enter into the industry right away. Let me give L1 and L2 examinations or maybe complete the whole 3 levels of CFA and then search for a relevant job in the industry. तो क्या आप ऐसा चीज सजेस्ट करेंगे? इसके साथ एक और क्वेश्चन पूछना चाहूंगा। मेरे पास बहुत सारे कैंडिडेट्स आते हैं सेइंग दैट वी वांट टू एंटर इनटू अ कोर फाइनेंस इंडस्ट्री, बट हमें अभी ऑडिट या टैक्स या ऑपरेशंस या और किसी डोमेन में जॉब मिल रही है। तो दीज कैंडिडेट्स प्रेफर नॉट टू गेट इनटू द इंडस्ट्री एट ऑल एंड वेट फॉर कंप्लीटिंग द 3 levels एंड देन लुक फॉर अ जॉब। व्हाट वुड योर एडवाइस बी ऑन दीज 2 cases? वेरी पर्टिनेंट क्वेश्चन एंड थैंक्स करण फॉर ब्रिंगिंग इट। ये मैं बार बार देखता हूँ काफी सारे कैंडिडेट से कि वो अपना पढ़ाई Level 1, Level 2, Level 3 back to back करना चाहते हैं, उसके बाद हम देखेंगे जॉब कहाँ मिलेगा। आई विल हाईली रिकमेंड कि ऐसा ना कीजिए। अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हो, आपका पढ़ाई साथ साथ चल सकता है आपके वर्क के साथ। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? द वर्क एक्सपीरियंस यू ब्रिंग टू द टेबल, इररिस्पेक्टिव आप ऑडिट कर रहे हो, सेल्स कर रहे हो या कोई और रोल कर रहे हो, राइट? ऑल काइंड ऑफ एक्सपीरियंस मैटर्स। एट द एंड ऑफ द डे यू माइट नॉट बी इन द कोर इंडस्ट्री, but there is some skills, some transferable skills that you gain at different stages of your professional journey, right? That you have to explain to the employer in the next stage. aisa nahi hai ki aap audit mein aaj ho to kal jaake finance, core finance mein nahi ja sakte ho. it's not at all the case, right? that experience which you do in audit, you get a practical exposure at looking at balance sheets, financial statements of a company, which is helpful again as you go into a more detailed core finance roles. so don't step back. Do your CFA journey along with an experience. That will be my first and only recommendation, Karan. So preferably what you are saying is that don't be a full-time CFA student. घर बैठ के CFA मत करिए, market में जाइए, job करिए और साथ में CFA pursue करिए। Absolutely. कोई job छोटा बड़ा नहीं होता। अगर sales भी कर रहे हो तो आपको product knowledge build हो रहा है and you never know कि ये experience आपको कब काम में आएगा। So start your journey at the earliest and figure out your way as you move along in your course. This is golden advice, no doubt about it. मेरा एक counter question भी है, जो मैं अपने बच्चों को कहना चाहूँगा कि आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, CFA करने के लिए सिर्फ 300 घंटे चाहिए पर लेवल, और अगर आप 6 महीने दे रहे हैं तो आप अप्रॉक्सीमेटली सिर्फ 2 घंटे ही पढ़ाई कर रहे हैं। तो प्लीज अपने करियर को स्टार्ट करिए। इंपॉर्टेंट अब ये नहीं है कि आपको इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में जाना है, खाली इन्वेस्टमेंट बैंकिंग नहीं है। अगर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी लूँ तो मैंने बजाज फाइनेंस के साथ करियर स्टार्ट करा था, दैट वाज इनटू क्रेडिट डोमेन। तो क्रेडिट साइड भी है, फिक्स इनकम साइड भी है, खाली इन्वेस्टमेंट बैंकिंग नहीं है। सो प्लीज अपने आप को रिस्ट्रिक्ट नहीं करिए, अपने करियर को स्टार्ट करिए। प्लस ये पढ़ाई काम करते करते हो सकती है, तो प्लीज ये मत सोचिए कि पहले 3 लेवल क्लियर करूंगा तब मैं अपने करियर को स्टार्ट करूंगा। गुड एडवाइस विकास, एंड आई विल सजेस्ट 3 things आप कीजिए अगर करियर की बात करते हैं, ज्यादा और जानकारी चाहिए। So 3 things, do a little bit of reading. 1, CFA के वेबसाइट पर करियर पाथ्स काफी सारे डिटेल में मेंशन किए गए हैं। So go under CFA program and there's a CFA career paths link over there. मैंने कुछ देर पहले बताया था आपको करियर गाइड के बारे में CFA सोसाइटी इंडिया से, तो एक बार वो भी गो थ्रू कीजिए। आपको वहाँ पे डिटेल में 4-5 areas में डिफरेंट वर्टिकल्स ऑफ द इंडस्ट्री एक्सप्लेन किया गया है बाय प्रैक्टिशनर्स देमसेल्फ, उन्होंने अपना जर्नी कैसे शुरू किया है और अब कहाँ है। एंड द 3rd thing, CFA सोसाइटी इंडिया करियर वेबिनार्स भी रन करते हैं, जहाँ पे आप इंडस्ट्री प्रैक्टिशनर्स को इनवाइट करते हैं एंड उनसे अपना करियर के बारे में एक
कुछ सवाल जवाब करते हैं जिससे आपको भी अंदाजा आ जाएगा कि व्हाट इट इज रिक्वायर्ड टू मूव अलोंग एट डिफरेंट स्टेजेस ऑफ योर करियर। CFA सोसाइटी इंडिया के करियर वेबिनार्स उनके यूट्यूब चैनल पर है, सो आप जाकर वो भी देख सकते हैं। सो हैव अ लुक एट दोस, दैट विल गिव यू सम क्लैरिटी एज वेल एज यू मूव अलोंग। सर, ये बहुत अच्छी एडवाइस थी। मुझसे ना बहुत सारे स्टूडेंट्स इसी पे काउंटर क्वेश्चन करते हैं। देयर पॉइंट इज दैट हम जब भी किसी जॉब के अप्लाई करते हैं वहां पे कुछ इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस डिमांड किया जाता है, सम प्लेसेस से 1-3 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस एंड स्टफ लाइक दैट। तो जब किसी कैंडिडेट के पास कोई एक्सपीरियंस है ही नहीं तो फ्रेशर्स को एंट्री कैसे मिलेगी? क्या इसको लेके CFA इंस्टीट्यूट में कोई इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज वगैरह का प्रोविजन है? CFA इंस्टीट्यूट का नहीं है कार डायरेक्टली इंटर्नशिप, दो वी हैव अ प्रोग्राम ऑन फॉर वुमेन फोकस्ड, बट इन जनरल सारे कैंडिडेट्स का अगर मैं बात करूं, देर आर इंडस्ट्रीज विच ऑफर इंटर्नशिप, देर आर कंपनीज विच डज ऑफर इंटर्नशिप 6 months, 3 months, 6 months, 9 months, राइट। वो इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी किसी को अपने कॉलेज के 3 year या 4 year कॉलेज में मिल जाता है, किसी को उसके तुरंत बाद। सो स्टार्ट विद दोस इंटर्नशिप, दैट विल एड ऑन टू योर वर्क एक्सपीरियंस। करण, ओके सर, आप जो वुमेन इंटर्नशिप के बारे में बता रहे थे, एक बार वो बताएंगे डिटेल में? ग्रेट, गुड क्वेश्चन, एंड आई जस्ट एक्सपैंड ऑन दिस। सी, इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री ट्रेडिशनली ऐसा सोचा जाता था कि ये वुमेन फ्रेंडली नहीं है। इवन राइट नाउ इफ आई स्पीक, द पार्टिसिपेशन ऑफ वुमेन इन दिस इंडस्ट्री इज प्रीटी लो, सो देयर इज अ नीड फॉर मोर डाइवर्सिटी, नॉट जस्ट फ्रॉम डूइंग द राइट थिंग बट फ्रॉम गेटिंग a more diverse opinion within the industry. So industry is demanding ki ha hame more qualified women candidates ki bhi zarurat hai. So that's where we went out in 2018 when we launched a program called Young Women in Investment in India, right? What we started was we explored with a batch of 40 young graduates or recent past graduates. We put them through a boot camp of 4 weeks, and then we worked with organizations to give them a 3 to 6 months of internships. So we did that experiment in 2018, we got a good response, and we have now continued to do that journey from year on year. In fact, ये program हमने India में launch किया था and इसे globally pick up कर दिया है। अब ये 6 country में run होता है, including India, Brazil, Qatar, Spain, France and UK. So यहाँ सब जगह ये diversity program फिलहाल run हो रहा है। Wonderful, great initiative. हमारे भी कुछ students हैं जिन्हें Young Women Initiative में इंटर्नशिप ऑफर हुई है। थैंक्स करण फॉर प्रमोटिंग दैट। आई मीन वी नीड यू टू गो आउट एंड गाइड द कैंडिडेट्स ऑन दिस पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी एंड व्हाई इट्स हेल्पफुल फॉर देम। सो ट्रस्ट मी, वी डू दैट एक्टिवली, बट जब ये कर रहे होते हैं ना तो मेल कैंडिडेट्स आते हैं पलट के, वो कहते हैं सर हमने क्या गलती की है, हमें क्यों नहीं मिल रहा, तो आप बताओ उनके लिए क्या करोगे? अब सर आपने कुछ गलती नहीं किया है, जैसे हमने मैंने प्रीवियस सवाल में आपको क्लैरिफाई किया था कि डाइवर्सिटी इज द नीड ऑफ द आवर, not just supporting women in their journey. See, their challenges are different as they move through the career, their challenges are different, and we need more and more women out there to support. Men are there in the industry, the supply is there, the demand will also come. But having said that, we have learned a lot from this Young Women in Investment experiment of what we went about, and we have identified good areas where we went back and we are working in a program which we will soon announce on how we can support a wider candidate base. So look out for more details from us soon for all the candidates. Sure. Counter question hai. Any sort of courses that you can recommend which can increase our employability? For example, anything on Excel or modeling like this. Plus, do institute runs any sort of campus placement? Any campus drive where student can enroll and the companies are coming? Okay. Two questions, right? I'll talk about the competency first, right? सिर्फ आप ग्रेजुएट पास किए या पोस्ट ग्रेजुएट एंड कुछ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन उसके साथ आपने अचीव किया है, इज दैट इनफ? माय आंसर विल बी नो, राइट? इंडस्ट्री कई सारे फैक्टर्स देखता है एंड वो कैंडिडेट्स काफी बार इग्नोर करते हैं। सॉफ्ट स्किल्स, द बिजनेस और द प्रेजेंटेशन स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, रिपोर्ट राइटिंग स्किल्स, ये सारे इंपॉर्टेंट है जो काफी कैंडिडेट्स कभी कभार इग्नोर करते हैं। अगर आपने फंडामेंटल्स क्लैरिटी है लेकिन आपको वो एक्सप्लेन करने नहीं आते सामने आपके इंटरव्यूअर को, नो मैटर हाउ गुड यू आर टेक्निकली, यू नॉट क्लियर दैट इंटरव्यू, राइट? सो फोकस ऑन योर सॉफ्ट स्किल्स एज ऑल्सो। रिपोर्ट राइटिंग इज इम्पॉर्टेंट, राइट? बिकॉज यू गोना प्रेजेंट योर फाइंडिंग्स टू योर टीम, सो अंडरस्टैंड दैट एट पर्टिकुलर स्किल सेट्स एज वेल। द अदर एस्पेक्ट इज टेक्नोलॉजी इज आज के तारीख में। यू टॉक अबाउट एक्सेल, बट आई टॉक अबाउट AI, राइट? मशीन लर्निंग,
look at that particular skill right now. Do you know a language, a Python language or any other important language out there? Pick on that. If you're not from a technology background, at least at this stage, if you're early in your career, learn a coding language. That will be very important. Financial modeling, as you rightly said, will also be helpful because. And abhi main apne bachcho ko inform karna chahunga, CFA Institute ne practice skills module launch kare hain. 15 hours of content CFA Institute aapko provide karta hai on financial modeling as well as Python. Plus jab aap CFA Institute ke saath register karte ho, dono lectures aapko mil jate hain aapke portal ke upar. To please aap ye mat sochiye ki Python sirf engineers ke liye hai. It is a data science tool जो यूज़ करा जाता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एनालाइज करने के लिए. सो प्लीज़ पाइथन भी करिए, फाइनेंशियल मॉडलिंग भी करिए, एंड दिस इज़ द नीड ऑफ द आवर. आपको और भी कोर्सेज करने पड़ेंगे तभी आपकी एम्प्लॉयबिलिटी बढ़ने वाली है. प्लस CFA सोसाइटी इंडिया काफ़ी ज़्यादा इवेंट्स करते रहता है, सो नेटवर्किंग प्लेज अ इंपॉर्टेंट रोल. सो आपको CFA सोसाइटी इंडिया का पार्ट बनना चाहिए. प्लस जितनी भी नेटवर्किंग में आप इवेंट्स में पार्टिसिपेट करोगे, दैट विल इंक्रीज द चांसेस ऑफ योर एम्प्लॉयबिलिटी. सो प्लीज़ आप हमेशा ये मत बोलिए मेरी नौकरी कितने की लगेगी. आपको समझना पड़ेगा एक कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स है, प्लस आपको अपने भी एफर्ट्स डालते रहने पड़ेंगे. Am I correct on this? Absolutely, yeah. And आपने करियर्स के बारे में, सॉरी, कहाँ पे करियर ढूंढ सकते, कैसे कर सकते हैं, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट रेस किया है, नेटवर्किंग, राइट? सो सी CFA इंस्टीट्यूट इज वन सेंट्रल बॉडी, बट वी हैव सोसाइटीज ग्लोबली अक्रॉस ऑल आवर मार्केट्स, ओवर 160 प्लस सोसाइटीज. इंडिया इज वन अम्ब्रेला ब्रांड, CFA सोसाइटी इंडिया. And they lead the effort of member engagement, networking events, professional learning events. Be a part of this events. Networking to ho jaga usme, it will bring out the area which you will not be very strong on, ability to go and ask someone a question. Don't go and ask them a job. Aap mujhe job doge. Nahi. Aapko apna credibility establish karna rehta hai samne walon se. Learning hota hai is events. Beyond your CFA program, beyond your books, the learning comes from this kind of events. एंड आप इंडस्ट्री वालों से इंटरेक्ट करते हो तो वहाँ पे एक इनडायरेक्ट लर्निंग भी बिल्ट होता है. सो डोंट इग्नोर दिस इवेंट्स. द सोसाइटी डज अ लॉट ऑफ एफर्ट टू पुट इट आउट देयर. इट इज फॉर द मेंबर्स, बाय द मेंबर्स एंड ऑफ द मेंबर्स. सो डू टेक इट अ अपॉर्चुनिटी टू अटेंड दिस इवेंट्स. करियर्स के बारे में हम बात करते हैं. दिस वन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आई टॉक अबाउट. मैं लास्ट वीकेंड एक इवेंट में था बैंगलोर में, करियर्स रिलेटेड, फाइनेंशियल टैलेंट समिट होस्टेड बाय CFA सोसाइटी इंडिया. Very good turnout, I will say. A lot of candidates came from all across India. Bangalore mein tha event, halaki, but I met people from Kolkata, Guwahati, Ahmedabad, Indore. Everyone made an effort to travel down and listen to the whole event, network and engage with employers at this event. So you need to go that extra mile sometimes, I will say. This is genuinely very valid advice. I think what students generally mistake is that they think a lot about job and a lot less about their careers. For them, these are two very specific, different things. सबको job की पड़ी है, career की कोई नहीं सोच रहा है. Sir, जो advice दे रहे हैं बहुत सही है, वो career के बारे में advice दे रहे हैं. Job एक बहुत छोटी सी, बहुत short term goal हो गया. आपको long term देखना पड़ेगा. You'll have to go macro when you're planning your career. Don't just think about your next job. Don't just think about your next package. Think about where you want to ultimately land up after, let's say, X years. And then how really you'll reach over there. That's the way to go about it. Great advice, sir. Very, very, very helpful. Thanks, Karan. और एक मैं अपने स्टूडेंट्स को और एडवाइस देना चाहूँगा. सो आपको नौकरी चाहिए इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में. दैट मीन्स आप किसी और के पैसे को मैनेज करना चाहते हैं, इन सिंपल वर्ड्स. बट द आयरनी इज अपना पैसा आपको मैनेज करना नहीं आता. सो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि नौकरी लगेगी तो ही आप ये चीज़ें सीख सकते हैं. सो जो चीज़ आपको क्लास में सिखाई जाती हैं या जो करिकुलम में लिखी गई हैं उनके थ्रू भी आप अपने पैसे को मैनेज कर सकते हैं, एंड सेम आप अपने एम्प्लॉयर के साथ भी करेंगे. सो ये मत सोचिए कि मुझे इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में नौकरी करनी है. पहले आप अपने पैसे को मैनेज करिए, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में भी जॉब लगी जाएगी. एब्सोल्युटली. आई मीन जैसे आपने राइटली सजेस्ट किया, अपने पैसे मैनेज करिए, अपना पोर्टफोलियो बिल्ड करिए. नहीं तो आपके फाइनेंस नॉलेज से आप कुछ रिसर्च रिपोर्ट लिखिए और पब्लिश कीजिए उसमें. अभी रिसेंटली एट द सेम इवेंट एक एम्प्लॉयर ने मेंशन किया, सिर्फ लिंक्डइन में ये मेंशन करना कि आई एम पैशनेट अबाउट फाइनेंस कुछ मायने नहीं रखता. वो डेमोन्स्ट्रेट कीजिए through your work, through research reports, through some findings from a book, through some findings at an event. That will create an impact, not just mentioning I'm passionate about finance. So show that work. Sir, ये तो ही curriculum की बात. अब मुझे आपसे ये समझना है कि CFA level 1 को pass करने के लिए हमें कितना percentage score करना होता है? Great question. And ये सवाल मुझे काफी बार आता है कि कितने मार्क्स आने चाहिए. I mean, we have been used to a system कि हमें X number of marks out of 100 मिलना चाहिए तो pass करने के लिए.
बट CFA का ऐसा सिस्टम नहीं है. वी हैव समथिंग कॉल्ड एज MPS, मिनिमम पासिंग स्कोर. नाउ देयर सम स्टोरी और देयर सम बैकग्राउंड ऑन हाउ वी कैलकुलेट एन MPS एंड देयर सम ब्यूटीफुल वीडियोस बाय आवर CFA प्रोग्राम क्रेडेंशियलिंग एट क्रिस वीसी ऑन आवर वेबसाइट व्हिच हैज बीन पुट आउट देयर टू एक्सप्लेन द प्रोसेस. But just to explain from a layman's perspective, if you are going to attempt an exam, when you are practicing, practice questions attempt karo, mock exams attempt karo, if you are consistently scoring above 70%, that means you are almost there to clear the exam. So target for that, I would highly recommend. Okay. So, main isi statement ko ek bar conclude karna chahunga apne bachcho ke liye. सो सर क्या कह रहे हैं, CFA इंस्टीट्यूट जब आप रजिस्टर करते हैं तो आपको 2600 क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, प्लस ये आपको दो मॉक एग्जाम्स प्रोवाइड करते हैं. अगर आप लगातार उन मॉक एग्जाम्स में और प्रैक्टिस क्वेश्चंस में 70% स्कोर कर रहे हैं या उससे ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं तो प्रॉबिलिटी हाई है कि आप अपने पेपर को क्लियर कर जाएंगे. प्लस इस लेवल वन में 180 क्वेश्चंस होते हैं, 10 पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, वेटेज गिवन होती है और किसी भी क्वेश्चन की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती. तो इंस्टीट्यूट खुद प्रमोट करता है कि आप जितने सवाल करो उतना ज्यादा चांसेस हैं आपके पास होने के. और अभी जो लेवल वन का रिजल्ट आया था दैट वाज 37% जितने बच्चों ने पास करा है. सो अगर आप क्लियर करना चाहते हैं तो आपको 70% से कंटिन्यूसली अबव स्कोर करना पड़ेगा और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. सो 70% इज नॉट अ थ्रेशोल्ड, दिस इज जस्ट अ बेसलाइन और अ बॉलपार्क नंबर दैट यू आर रेफरिंग टू, करेक्ट? एज अ गाइडलाइन आई विल से करंट. श्योर, परफेक्ट. This was great, sir. Thanks a lot for all your inputs. Any last piece of advice, anything that you consider we are missing out on, anything that you want to add, we would have it as golden words. Thanks, Karan. Thanks, Vikas. And I'd like to just summarize for what we have discussed in the last few minutes, right? Sure. Aap apna journey shuru kar rahe ho CFA program mein, level 1 ke liye, right? It's a different kind of a program when you're starting off. So, thoda different kind of preparation ki zarurat hai. I'll just leave 4 basic points out there. Ek to time. We are talking about 300 hours. Space that 300 hours accordingly, that talk, you will have be very comfortable in learning for the program. So 300 hours, not in 3 days or 30 days, but 300 hours or a period of 6 months or more, if possible. Practice कीजिए. आप अपना curriculum एक बार revise कर दिए. 10 subjects है इसमें, तो 10 subjects का आप exam एक दिन में दे रहे हो तो ये सब एक साथ recall नहीं होता. तो जितना प्रैक्टिस करोगे ज्यादा उतना बेटर है. प्रोग्रेशन, व्हेन यू आर डूइंग द 300 आवर्स, आप ये इंश्योर कीजिए आप एक सब्जेक्ट से दूसरे सब्जेक्ट में प्रोग्रेस करते जा रहे हैं आगे. सो यू आर एट अ गुड पेस. एंड लास्ट बट नॉट द लिस्ट, प्रोफिशिएंसी. व्हेन आई से प्रोफिशिएंसी, व्हाट आई मीन इज ये सब टॉपिकल एरिया में आपका नॉलेज कितना बिल्डअप हो रहा है. ना हम सब अलग अलग बैकग्राउंड से आ रहे हैं, कोई कॉमर्स से आ रहा है, कोई इकोनॉमिक्स से आ रहा है, कोई इंजीनियरिंग से आ रहा है. सो हमारा बैकग्राउंड नॉलेज ऑन ईच ऑफ दिस सब्जेक्ट वेरीज. But as you go through the program, make sure that you're understanding each and every subject to the maximum possible. अगर आप हमारे learning ecosystem देखते हो तो वहाँ पे को guidance मिला दिया जाता है कि आपका proficiency क्या है each of this topical area. To try to master all of that. So time, practice, progression and proficiency. Do this four. It will be invaluable in your journey. And in the long run, as a candidate and as a professional in the industry, CFA program is one great learning part. But continue your learning. Pick up some good books, financial books, business books, read on that, read the newspaper, understand ki aap jo theory mein pad rahe ho, wo practical industry mein jo aap news padte ho, how do you apply that knowledge? So start building that practical mindset which will be very valuable in the long run. I'll just conclude with wishing you all the best in your professional journey. Thank you Karan, thank you Vikas and thank you the Wall Street School for inviting me here today and giving me an opportunity to speak to all the prospects and candidates out there. Thank you all. Thanks a lot. Pleasure having you. Thank you, Sachin, for answering all our questions. और आप बच्चों को बस एक ही एडवाइस है कि करियर काफी ज्यादा रिवॉर्डिंग होगा. प्लीज आपको एंड रिजल्ट पे फोकस नहीं करना, लगातार आपको पढ़ते रहना है, कंटिन्यूस एफर्ट्स चाहिए और आपका करियर बहुत अच्छा ही होगा. सो इसी के साथ हम अपना कंक्लूड करते हैं. प्लस अगर आपके पास कोई और भी क्वेश्चन हैं जिनको हमने आंसर नहीं करा है, प्लीज YouTube कमेंट बॉक्स में लिखिएगा एंड वी ट्राई टू आंसर देम. थैंक यू.